शिवसेनेमध्ये प्रवेश घेतला होता आणि आज त्या पुढे जाऊन चुरू जिल्ह्यातील आमदार मनोज सिंग राठोड मनोज नांदलीजी त्याचप्रमाणे जसवंतजी भुजर ढोलपूर बाडी मतदारसंघातून या दोघांनी माननीय एकनाथजी शिंदे साहेबांच्या नेतृत्वावर विश्वास ठेवून आज शिवसेनेमध्ये प्रवेश घेत आहेत त्यांच शिवसेनेमध्ये स्वागत करतो आणि महाराष्ट्र राज्याचे माजी मुख्यमंत्री शिवसेनेचे मुख्य नेते एकनाथजी शिंदे साहेब कोता शिवसेना उनका शिवसेना प्रवेश मिळेल का भी बड़ा डालकर सूचना में प्रवेश आज राजस्थानमधील बी एस पीचे दोन आमदार एक जसवंतसिंग गुजर बाडी मतदार मतदारसंघ जिल्हा धोलपूर आणि दुसरे मनोज कुमार राठोड सादुलपूर मतदारसंघ जिल्हा चुरू या दोन मतदारसंघातले बी एस चे आमदार आज शिवसेनेमध्ये प्रवेश केलेला आहे यापूर्वी रितू बानावत बयाना जिला भरतपुर या आमदार यानी देखी शिवसेना मधे प्रवेश किया होता आज मैं आ, विधायक जसवंत सिंह गुजर और विधायक मनोज कुमार राठौड़ आप दोनों का तय दिल से शिवसेना में स्वागत करता हूँ और अभिनंदन भी करता हूँ और शुभकामनाएं देता हूँ जैसे आपने मुझे कहा कि हम आपके महाराष्ट्र के सरकार के काम से प्रभावित है शिवसेना पार्टी के से प्रभावित है और आपके आप यहाँ भी हमारे इंदु हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी इनका भी जो नारा है सबको मतलब एक अस्सी टका समाज कारण बीस टका राजकारण जो हमारे बाला साहब करते थे उनकी भूमिका उनका उनके विचार को आगे बढ़ाने का काम हमारी सरकार कर रही है विकास की ओर हमारी सरकार इस राज्य को ले जा रही है और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इनके नेतृत्व में देश का विकास भी हो रहा है और उनका सपोर्ट भी हमारी सरकार को है और ये डबल इंजन की सरकार काम कर रही है यहाँ पर और इसीलिए मैं आपको कहूंगा कि पूरे देश में सबसे ज़्यादा आठ लाख करोड़ के विकास प्रकल्प शुरू है और ये एफ में भी महाराष्ट्र फर्स्ट है जी में हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा है और इसलिए ये और इंडस्ट्री फ्रेंडली हमारा स्टेट है आज इंडस्ट्री बहुत पहम, बड़े पैमाने पर आज महाराष्ट्र को पसंद कर रही है और इसलिए आपने जो कहा कि अपनी पार्टी जो शिवसेना पार्टी है राजस्थान में भी बढ़ाने का एक बहुत बड़ा स्कोप है बहुत बड़ा मौका है और ऐसे आपने जो विश्वास मुझ पर जताया है हमारी शिवसेना पार्टी के ऊपर जताया है इसलिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और आपको यही कहूंगा कि आपके चुनाव क्षेत्र में विकास के काम हो समाज सेवा हो जो भी है निश्चित रूप से वहाँ आपके माध्यम से होगी और पूरी ताकत जो है अपनी शिवसेना पार्टी आपको देगी आपके पीछे ताकत से शिवसेना पार्टी खड़ी रहेगी और वहाँ जो एम्बुलेंस सेवा है जो भी लोगों को सेवा लगती है निश्चित रूप से और भी जो हम यहाँ महाराष्ट्र में काम करते हैं जैसे मेडिकल कैम्प होता है उसमें बहुत से मतलब बड़े पैमाने पर लोगों को फ़ायदा होता है और वैसे भी जो कार्यक्रम यहाँ हम करते हैं आपके चुनाव क्षेत्र में भी हमारे कार्यकर्ता हमारी जो टीम है वो करेगी और आपके हमारे मेडिकल जो टीम है वैद्य के कक्ष है उसमें कितना मंगेश कितने लोगों को फायदा हुआ है आज तक 230 सौ रुपए नहीं वो तो मुख्यमंत्री सहायता निधि का दो सौ तीस है अपना वैद्य की मदद कक्षा चालीस हजार से ज्यादा आज बाला साहेब ठाकरे वैद्यकीय कक्ष जो है उसमें लोगों को फायदा हुआ है कई लोगों के ऑपरेशन हुए हैं कई लोगों के आग के ऑपरेशन हुए मैं कहूँगा जो बच्चे जन्म से जो हार्ट में उनको होल होता है वो बहुत बड़ी महंगी शस्त्रक्रिया होती है वो कितने की है पाँच हज़ार छोटे बच्चों का ऑपरेशन हुआ है उसको लाखों रुपए लगते फ्री में हमारे लोग करते हैं और ऐसे कई मरीज हैं जो जिनको बहुत बड़े पैमाने पे मदद होती है और मेडिकल कैंप में पूरे चेकअप करना उनको दवाई देना उनका ऑपरेशन करवाना ये सब काम यहाँ पर होते हैं वैसे आपके दोनों के चुनाव क्षेत्र में भी आगे होंगे तो वहाँ के लोगों को फायदा होगा फिर एक बार मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आपने जो विश्वास रखकर पार्टी में प्रवेश किया है और साथ में काम करने का निर्णय लिया है इसलिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और निश्चित रूप से हम आगे अच्छा काम लोगों के भलाई के लिए हमारी जैसी सरकार यहाँ करती है वैसे वहाँ पर आपके जरिए समाज सेवा होगी इतना ही कहता हूँ फिर एक बार शुभकामनाएं धन्यवाद करता हूँ सबसे पहले तो मैं बाबा साहेब ठाकरे साहब को नमन करता हूँ हमारे बीच में बहुत बड़े सूबे के मान्य सम्मानित मुख्यमंत्री एक नाथ सिंह जी मेरे साथ में सम्मानित साथी जसवंत गुजर साहब हमारे राजस्थान के राज्य प्रमुख लखन सिंह जी और कैप्टन साहब आप सब लोगों का मैं दिल की गहराई से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं कि आप लोगों ने हमें जो सम्मान दिया उस सम्मान का मान रखेंगे आज हम पिछले मैं 20 साल से बहुजन समाज पार्टी में बिलोंग करता हूं और हम राजस्थान में एक तीसरे विकल्प के रूप में एक तीसरी शक्ति और ताकत के रूप में वहां आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं उस प्रयास में हमने महाराष्ट्र सरकार के विकास महाराष्ट्र सरकार के सामाजिक सरोकार के कार्य और इस विकसित महाराष्ट्र को देखकर हम सोचते हैं कि राजस्थान को भी हम एक नंबर पर ले जाएं और शिंदे साहब के साथ मिलकर हम राजस्थान में भी शिवसेना को बड़ी ताकत देकर ताकत से बनाते हैं इसलिए हम इन सब बातों से प्रभावित होकर शिंदे साहब के शरण में इनके सानिध्य में और इनके अधीन रहकर अच्छे सभा से हम कार्य करना चाहते हैं इसलिए आज हम शिवसेना में मुझे शामिल किया है इसके लिए मैं उनका फिर आभार प्रकट करता हूँ दूसरा हमारे राजस्थान प्रदेश में या पूरे हिंदुस्तान में अभी लोकसभा का बड़ा चुनाव है जो चल रहा है मेरे विधानसभा लोकसभा क्षेत्र में भी हम जिस तरीके से पार्टी का अलायंस है पार्टी का गठबंधन है उसी अनुसार हम लोकसभा में जो समय बचा उस समय में पूरी ताकत लगाकर चूरू से भी हम लोकसभा में जिताकर दिल्ली भेजे और मोदी जी की सरकार बनाने में हम सबकी भागीदारी इसलिए आज का जो मान सम्मान विकास के बारे में मुख्यमंत्री साहब ने हमको बड़ा आश्वासन दिया कि जो कार्य महाराष्ट्र में हो रहे वही कार्य आपके विधानसभा क्षेत्र में भी हम उसी तरीके से करेंगे ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है इसलिए जो मेडिकल के बारे मेडिकल के बारे में जो बात कही <coughs> है एम्बुलेंस की भी बहुत बड़ा सुंदर बहुत बड़ा सुंदर कार्यक्रम है जिससे गरीब पीड़ित व्यक्ति को चिकित्सा की जब जरूरत रहती है स्वास्थ्य ठीक की जरूरत रहती है उस समय सरकार का और सामाजिक संस्थाओं का अगर सहयोग मिल जाए तो उस परिवार के लिए उससे बड़ा कोई सराहनीय कार्य नहीं हो सकता उसके लिए वो संबल है वो संबल सरकार दे सामाजिक संस्थाएं दे तो इससे बड़ा नहीं हो सकता इसके लिए बहुत बहुत आभार धन्यवाद पूरे मीडिया बंधुओं का पूरी पार्टी टीम का और हम इस आज की इस कामयाबी को राजस्थान में भी इसी तरीके से जिस तरीके से शिंदे साहब आज इस महाराष्ट्र के प्रमुख बन के बैठे उसी तरीके से राजस्थान में भी एक शिवसेना के प्रमुख बने और इस राजस्थान को आगे बढ़ाएं जय हिंद जय भारत जय हिंद सुरेश गुर्जर साहब से मैं इंती करता हूं अपनी सारी बातें तो कह दी कह जी आप थोड़ा और कह सभा सवेhir आपकी जन्मभूमि में आने का सौभाग्य मिला बड़े सौभाग्यशाली हैं मैं तो धन्यवाद देना चाहूंगा हमें ये अवसर देने के लिए आप लोगों ने यह मौका दिया बाला साहब ठाकरे को नमन करते हुए मैं मुख्यमंत्री महोदय को साधुवाद देना चाहूंगा जिस तरह से महाराष्ट्र के अंदर विकास हो रहे हैं जिस तरह से ईश्वर के बाद भगवान के बाद डॉक्टरों को और मेडिकल टीम को माना जाता है कि ईश्वर के के बाद, बाद में में ये मेडिकल जो है है वो दूसरा रूप है। उस काल रुचि देख मुझे हृदय से भी प्रसन्नता हुई कि कितना बड़ा काम हो रहा है दूसरा जीवन लोगों को देना बड़ी टेढ़ी खीर है कहना बहुत आसान है लेकिन ईश्वर या तो करता है इस तरह की मदद या आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय उन लोगों को जीवन दान मेडिकल के हिसाब की मन से दे रहे हैं मैं मेरे पास शब्द नहीं है इस परोपकार काम के लिए जो परोपकार आदरणीय सिंधे साहब के मन में विचार आए लोग जो है अपने जीवन के लिए कल्याण के लिए अच्छे काम करते हैं मुझे कबीर की एक पत्ती याद है कि कबीरा जब हम पैदा हुए जग हसा हम रोए और ऐसी करनी कर चलो कि हम हसे जग रोए तो ऐसी करनी आदरणीय सदेव सिंधे साहब कर रहे हैं कि लोग ये याद करेंगे कि इस तरह की योजना है सिंधे साहब के समय में चली और लाखों लोगों को जीवन दिया ये किसी भी प्रदेश में मैं सुन रहा हूँ और देख रहा हूँ और काम हो रहे सबसे बड़ी बात यह है और इसकी प्रेरणा हम लेके जा रहे हैं आदरणी सिंह साहब से और जिस तरह से अभी उन्होंने कहा कि भाई जो काम हमारे द्वारा अदर स्टेट में हो सकता है सीमाएं होती है स्टेट की गवर्नमेंट की सीमाएं होती हैं तो जो अदर स्टेट में हम मदद आपकी कर सकते हैं वो निश्चित तौर पर चाहे मेडिकल की हो चाहे और किसी की हो हम जो कर सकते हैं निश्चित तौर पे करेंगे तो इस तरह के भाव देख के तो मैं साधु बात देना चाहूंगा साहब को इस तरह के विचार आए ऐसा कौन व्यक्ति है जिसके मन में विचार इस पार्टी पार्टी के प्रति नहीं आए और जिस ने जन्म से ही गरीबों के लिए पिछड़ों के लिए अंतिम पत्ती में जो व्यक्ति है वो व्यक्ति कैसे लाइन में आए ये विचार इस पार्टी के शुरू से रहे हो इस तरह के तो निश्चित तौर पर ऐसी पार्टी में लोग आना चाहेंगे और हमें प्रेरणा मिली लंबे समय से हम आ रहे हैं यहाँ जब से शिंदे साहब मुख्यमंत्री बने तब से भी आ रहे हैं तो जिस तरह की काया पलट हुई है महाराष्ट्र के अंदर प्रत्येक योजनाओं में मुझे लग रहा है लंबे समय से नहीं होगी सीएम और भी आए हैं लेकिन अलग अलग कार्यशैली होती है अलग अलग तरीके होते हैं किसी की किसी में सोच होती है किसी की किसी में सोच होती है लेकिन जीवन कल्याण के लिए जो तो सोच आई है मनुष्य की सेवा के लिए सोच आई है को नारायण समझ के मनुष्य को ईश्वर समझ के को नारायण समझ के जो सेवा कर रहे हैं ये प्रशंसनीय है इन सब बातों को देख के हमारे मन में विचार आए कि इससे बढ़िया कोई पार्टी है नहीं और ये अंग है भारतीय जनता पार्टी का अंग है दोनों ही तो निश्चित तौर पर मेरे मन में विचार आए और अपनी बात हमने रखी और सिंधे साहब ने साहस स्वीकार भी किया कि आइए हमारी पार्टी में स्वागत है और जो भी हम कर सकते हैं निश्चित तौर पे आप हमारे परिवार के सदस्य बनने जा रहे हैं आप हमारे अंग बन रहे हैं और राजस्थान में जो हम कर सकते हैं निश्चित तौर पर करेंगे और हम भी आश्वस्त कर रहे हैं कि आने वाले समय में सिंधे साहब की राजस्थान के अंदर बहुत बड़ी और पहचान बनाएंगे

जे काम करतो आहे विकासाचं आणि जे समाजकारण लोकांसाठी आपण करतो आहे त्याच्यामध्ये प्रभावित होऊन ते आलेत त्यांचं मी स्वागत केलेलं आहे आणि भरपूर लोक संपर्कामध्ये आहेत इतर राज्यामध्ये पण आपली शिवसेना आहे जवळपास किती राज्यात आपली तेवीस राज्यामध्ये शिवसेना आहे आणि तिकडे देखील अशीच परिस्थिती आहे एक शिवसेना एक सर्वसामान्यांसाठी काम करणारी पार्टी आहे बाळासाहेबांचे विचार घेऊन पुढे जाणारी पक्ष पार्टी आहे आणि म्हणून ते प्रभावित होऊन येत आहेत नक्कीच आणि येणाऱ्या लोकसभेमध्ये दे देखील त्यांनी जाहीर केलं आहे की आदरणीय मोदीजी या देशाचं नेतृत्व करतायत देशाला एका विकासाकडे आहेत देशाची प्रगती करतायत आणि मग त्यांच्या त्यांच्या लोकसभा क्षेत्रामध्ये दे देखील ते आज शिवसेनेमध्ये आले आपले महाराष्ट्रात अलायन्स गठबंधन आहे त्यामुळे तिथल्या बीजेपीच्या लोकसभा कॅन्डिडेटला ते नक्की तिकडे मदत करतील आणि त्याला देखील विजयी करण्यामध्ये मोठा त्यांचा सिंहाचा वाटा असेल काय असं इकडे तिकडे काय नको डोंगर हा होईल होतील ना आता लवकरच होईल काही चिंता करू नका हा अडीच वर्षात का ते काय म्हणजे त्यांना जो अनुभव आहे तसा आमच्यावर आम आमच्या नावावर ते जे काही थोपण्याचा प्रयत्न करत ते चुकीचं आहे खरं म्हणजे हे सरकार जे आहे हे सरकार किंवा केंद्रातलं सरकार मोदीजींचं सरकार आज पन्नास साठ वर्षामध्ये जे केलं नाही ते दहा वर्षात केलं आहे हे लोकांना माहीत आहे त्यामुळे आता त्यांच्याकडे ते कुठला मुद्दा नाही हे आरोप प्रत्यारोप करणं आणि आज जे सरकार आपलं महाराष्ट्रामध्ये काम करतं आहे ते सर्वसामान्यांसाठी करत आहे विकासासाठी करत आहे आणि हीच पोटदुखी त्यांना झाली आहे त्यांच्या पायाखालची वाळू सरकली आहे आज लोकसभेमध्ये काय परिस्थिती आहे हे ते मत त्यांना जाणीव झालेली आहे त्यामुळे खोटे नाटे आरोप करून लोकांची दिशाभूल करून लोकं सुज्ञ आहेत लोकं काम करणाऱ्या लोकांना मतदान करतील आणि जो काय आम्ही संकल्प केलेला आहे या राज्यातून पंचेचाळीस फार हा आकडा पूर्ण होईल मी जिकडे जातो आहे तिकडे पाहतोय हजारो लोक आज कोल्हापूर हातकनंगलेमध्ये पाहिलं हे हजारो लोक आले होते फक्त फॉर्म भरायला त्यामुळे एक त्यांची जी काही आ... त्यांना जो प्रतिसाद अल्प प्रतिसाद मिळतोय लोकांचा आणि त्यामुळे ते, ते भिथरलेत आणि त्यामुळे अशा प्रकारची वक्तव्य करत आहेत मोदीजींवर आरोप आहेत नको नको त्या शिव्याशाप देत आहेत त्यामुळे जनता आहे देशातल्या लोकांनी ठरवलं आहे की यावेळेस पुन्हा एकदा मोदीजींना प्रधानमंत्री बनवायचं आणि नक्की त्याचा परिचय या लोकसभेत निवडणुकीमध्ये येईल पचरा चाळ आणि चोर लोकांनी आरोप करणं हे दुर्दैव आहे इथे मंगेश चिवटे आहेत लोकांना जीवदान देण्याचं काम लोकांना वैद्यकीय सेवा देण्याचं काम श्रीकांत शिंदे फाउंडेशनच्या वतीने करतोय आणि त्यामुळे मी त्याच्यावर जास्त बोलू इच्छित नाही आमचे लोक बोलतील मी त्यांच्याशी फोनवर बोललो आहे फोनवर चर्चा केली मी पोलीस आयुक्तांशी बोललो आहे ते आणि त्या संदर्भात त्यांची सुरक्षेमध्ये वाढ करण्याच्या सूचना मी दिलेल्या आहेत आणि नक्कीच त्यांना कुठेही कुठलंही घाबरण्याचं कारण नाही त्यांना मी सांगितलंय सरकार तुमच्या पाठीशी आहे आणि बिलकुल कायदा हातात घेणाऱ्यांना बिलकुल सरकार पाठीशी घालणार नाही त्यांना कडक कारवाई होईल कठोर कारवाई होईल ते देखील आपल्याला दिसेल हे ट्रेलर होता आजचा हो असणार आहे हो